अरे भाई, आपके पास बम मिलेगा? बम बम क्या करेगा भाई बम का? भाई दिवाली आ रही है ना, बम को फोड़ के दुनिया में आग लगाऊंगा। है इसका मतलब तो देशद्रोही है, तुझे ही पकड़वाता हूँ पुलिस से। अबे ओ भाई, पुलिस को फोन मत कर यार, मुझे जेल भिजवाएगा कि मैं तुझसे बम ले ही नहीं रहा, मैं कहीं और से लेऊंगा। चल ठीक है। ओए, एक बात का ध्यान रखना, जब भी बम लाऊंगा सबसे पहले तेरी दुकान में लगा कर तुझे उड़ाऊंगा। अब तो पुलिस को बुलाना पड़ेगा। पुलिस, अरे सर ये देशद्रोही है, बम खरीदने जा रहे हैं, पकड़ लो। सर तुम भी एक बात का ध्यान रखना, अगर तुम मुझे पकड़ने के लिए आओगे तो सबसे पहले तुम्हें उड़ाऊंगा। अबे वो दुकानदार, मैंने तुझसे कहा था ना जब भी बम लाऊंगा सबसे पहले तेरी दुकान में लाऊंगा। मैंने तेरी दुकान में बम लगा दिया, फटने वाला है। भाई अभी तक फटा नहीं बम। अबे हाँ यार भाई, तू कह तो सही रहा, चल मैं चेक कर आता हूँ क्यों नहीं फटा। शिट यार भाई, बम की हवा निकल गई, 1 मिनट पहले मैं इसमें हवा भर देता हूँ फिर फटेगा ये। भाई अब फटेगा ये, देखो फट गया। अबे भाई मैं मर गया।